फिर एक जुमला हमारे यहाँ यह भी बोला जाता है कि ऊपर खुदा का निजाम चलता है नीचे मेरा है अब मैं वो नारा नहीं बोलूंगा जो कुछ अरसा पहले हमारे नौजवान लगाते थे हमारे हमारे पठान साथी नौजवान ऊपर अल्लाह नीचे बल्ला ला अल्लाह मैं सिर्फ मैं सिर्फ, सिर्फ इसलिए अर्ज कर, कर रहा हूँ कि सोचिए तो सही हम क्या कह रहे हैं वी फिर समाला अर्द इलाह आसमानों में भी इला है और जमीन में भी वही इला है ये ऊपर वाला और नीचे वाला को कौन लाया बीच में ये भी उसी हिंदुस्तान ही से नकल करता वो ये लफ्ज हमारे पास आया फिर मैंने एक शख्स को ये कहते हुए सुना जो दूसरे को धमकी देते हुए कह रहा था कि अगर मैंने, मैंने पकड़ लिया ना, पकड़ लिया ना, पकड़ लिया ना तो फिर तुम्हें खुदा भी नहीं बचा सकेगा ये कले में कुफर है कुफ, ये रब की है मेरे भाई अपनी मिसाल अगर लाते हो तो किसी इंसान की मिसाल पेश करो और वो भी आम कोई इंसान हो उसमें पैगंबर ना हो उसमें कोई नेक साल आदमी ना हो उसमें कोई अहलुल्ला में से ना हो अल्लाह तो बहुत बड़ी अजीम जात है मैंने अगर पकड़ लिया तो फिर तुम्हें खुदा भी नहीं बचा सकेगा फिर एक और जुमला जो हमारे मुआरे में सीधा सादा आदमी हो इसे किसी चीज़ का पता ना हो उसको कह रहे थे अल्लाह मिया की गाय है ये अल्लाह मिया की गाय अल्लाह अकबर कबीरा। दिल, दिल, दिल की कैफियत में नहीं बयान कर सकता कि मैं ये कलिमात कहते हुए मेरे दिल के एहसास क्या है एक मुसलमान इतना गिर सकता है कि जिसको अपने रब का इतना तारुफ नहीं है कि मैं रब की तोहन कर रहा हूँ फिर एक और जुमला कुफर नहीं है, लेकिन तलब जरूर है। हमारे यहाँ जो सीधा साधा होता है वो अल्लाह अल्लाह बंदा ही है तुम अल्लाह बंदा ही है सीधा साधा जो होता है जिसको किसी चीज़ का शूर ना हो जिसको हम कहें कोई साई है कोई सादा सा आदमी है बोला भाला सा आदमी है आप कि इनको में जिसको बोला कहते हैं उसको कह अल्लाह दबंदा ही है जी। अल्लाह के तो सारे बंदे, बंदे।, बंदे।, बंदे। लेकिन जब अल्लाह का बंदा किसी को कहा जाए, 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 जाए। ये उस के साथ कुर्ब की निस्बत होती है तो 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 और ये रजोले और नेक आदमी के लिए लफ्ज इस्तेमाल होता है किस आदमी को अपनी खबर ना हो उसके मुतालिक नेक लफ्ज का इस्तेमाल करना बड़ी जसारत इस जबान की बेहतियाती का नतीजा क्या निकलता है एक मौके पर हजरत मोमिनीन सफिया रदी अल्लाह मुतालिक इतना कह दिया था हजूर के सामने कि ये छोटे कद वाली औरत पस्ता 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 कद। पस्ता कद पस्ता तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े नाराज हुए फरमाया आयशा इन्नकि कुल्ति कलिमतन लव मुजिजत बिमा इल बहर लमजजत तुमने तो एक ऐसा जुमला बोला है ऐसा कलमा बोला है कि अगर वो समंदरों में मिला दिया जाए वो उसको भी बदल दे इतना कड़वा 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 किसी को इतना कह देना कि पस्ता कद वो छोटे कद वाली थी लेकिन मजाक उड़ाते वक्त फिर की कि या अल्लाह सही इब्न हिब्बान में रिवायत है सुन तिर्मिजी में है मुस्नद बज़ार में है अहमद मुस्नद अहमद बिन हम्बल में है अबू हुरैरा रजी अल्लाह तो उसके रावी हैं या अलैहि वसल्लम एक खातून है नमाजें पढ़ती है रोज़े रखती है कौवा बहुत ज़्यादा रोज़े रखती है बहुत ज्यादा क्या करती है नमाजें पढ़ती लेकिन किन लेकिन उसकी जबान से उसके पड़ोसी महफूज नहीं है उसमें कोई खैर नहीं है कोई खैर नहीं है वो जहनवी है, या एक औरत है। सिर्फ नमाज और फर्ज रोजे पर अदा करती है फराइज के अलावा नमाज फिल की कोई कसरत नहीं लेकिन उसकी जबान उसके अफ से पड़ोसी महफूज आपने फरमाया, ये औरत बहुत बेहतरीन औरत है फिल जन्न, ये जन्न, ये ज़न्नती औरत है। इस जबान की एहतियात इंसान को कहां से कहा ले जाती है बेहतियाती हमारा क्या असर कर देती है या ईमान قوم قوم। वालो कोई मर्द किसी मर्द का मजाक ना उड़ाए किसी भी किस्म का मजाक उड़ाना जिससे उसकी दिल आजारी हो।, हो नहीं हो। औरतों को कहा गया वाला निशा उमिन निशा किसी औरत को ये इख्तियार नहीं है कि वो किसी दूसरी औरत का मजाक उड़ाए ऐसा हो सकता है मुमकिन है कि ते है ते वो इनसे ज्यादा बेहतर हो अल्लाह की नज़र में फिर वाला तलमी जू अनफ सकू तना बजू बिललका किसी को ताने ना दो छोटी छोटी बात पे उसको ताना देना कुरान ने मना किया किसी को ताना नहीं देना वाला तनाल उसके बुरे अल्काबात से उसको याद न बादल ईमान ईमान के बाद कोई बुरा नाम किसी का रखना और बुरे नाम से पुकारना ये अल्लाह के हान इंत नापसंदीदा है और वो जिसने तौबा नहीं की तौबा। जाले में। जाले में। जाले में। फिर हमारी में। में। जबान का एक बहुत बड़ा जुर्म और गुना जिसे हम नहीं समझते गाली है एक बुजुर्ग आदमी है सत्तर अस्सी साल की उम्र के उनकी दाढ़ी सफेद हो चुकी जिससे अल्लाह भी हया करता है मगर उनकी खुद अपनी जबान में हया नहीं है वो बात बात पे गाली देखते घरों के माहौल देख लीजिए बाप अपने बच्चों को उनकी माँ की गाली दे रहा है माँ बाप की गाली दे रही है उन बच्चों ने क्या सीखना है वो भी भाई फिर भाई को और भाई अपनी बहन को भी माँ बाप की गालियां नहीं देगा तो क्या देगा